क्या आप जानते हैं कि मॉडर्न और कमर्शियल फॉर्म्स के ऊपर हंड्रेड ऑफ एनिमल्स की कैसे मिल्किंग की जाती है? मिल्किंग के लिए फॉर्म के ऊपर एक स्पेशल पार्लर बनाया जाता है जिसको मिल्किंग पार्लर कहते हैं। इसकी डिफरेंट टाइप्स हैं, उनमें से एक पैरेलल मिल्किंग है। इस टाइप के अंदर जानवर एक साइड से एंटर होता है, उसके बाद ऑटोमेटिक फीडिंग की जाती है और इसी दौरान जानवर के टीट्स के ऊपर मिल्किंग ट्यूब्स लगाई जाती हैं। इसी तरह एनिमल की ऑटोमेटिक मिल्किंग और फीडिंग होती रहती है और एक खास मिकदार दूध की निकालने के बाद मिल्किंग ट्यूब डिस्कनेक्ट हो जाती हैं और पार्लर के जो गेट्स हैं वो ओपन हो जाते हैं। इसी तरह जानवर एग्जिट कर जाते हैं और एक के बाद एक बैच आता रहता है और इसी तरह डेली सैकड़ों जानवरों की मिल्किंग की जाती है।